अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मसाला गोभी। 15 मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। तो उसके लिए मैंने 1.5 कप घी लिया है और उसमें मैंने 2 टेबलस्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है। इसे हम थोड़ा सा भूनेंगे चंद सेकंड के लिए। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। टू टेबलस्पून नमक, 2 टेबलस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। अब इसे मिक्स करके 2-3 घूंट पानी डाल के इसे 1 मिनट के लिए भूनेंगे। फिर इसमें गोभी ऐड करेंगे। तो गोभी ली है मैंने यहाँ पे 1.5 किलो, जिसे मैंने बारीक काट के वॉश कर लिया था अच्छी तरह से, वो हम इसमें ऐड करेंगे। और यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम की है और हाई फ्लेम पे मैं इसे 2 मिनट के लिए भूनूंगी, 2 से 3 मिनट के लिए। आप ये काम लाजमी करें, इससे कि आपकी गोभी गल भी जाएगी और शक्ल भी इसकी खरी रहेगी, यानी गलेगी, टूटेगी नहीं, गोभी गल भी जाएगी और खरी खरी भी रहेगी। तो इसी तरह से हमारे घर में खाई जाती है। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने 2 मिनट भूनने के बाद इसे कवर करके रख दिया है। अब 10 मिनट तक मैं इसे ऐसे ही पकाऊंगी मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो 10 मिनट हो गए हैं, गोभी हमारी गल चुकी है। अब इसे हम हाई फ्लेम पे 2-3 मिनट के लिए भूनेंगे ताकि घी जो है वो सेपरेट हो जाए। अब इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे, इसे मिक्स करेंगे और 1 टीस्पून गरम मसाला ऐड करूँगी और थोड़ा सा हरा धनिया। अब इसे मिक्स करने के बाद कवर करके सिर्फ 2 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे दम पे रख देंगे। उसके बाद गोभी हमारी बिल्कुल तैयार है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो तैयार है गोभी सर्व करने के लिए। इसे मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। तो तैयार है हमारी स्पाइसी सी गोभी। 15 मिनट में बन के तैयार हो जाती है ये। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।